साउंड के प्रॉब्लम के बारे में अभी भैया बताएंगे। तो क्या है प्रॉब्लम, कैसा है, किससे स्टार्ट होता है ये प्रॉब्लम, क्यों स्टार्ट होता है। तो गाइस बहुत लोग बोलते हैं कि क्लच शू का प्रॉब्लम है ये, लेकिन ये क्लच शू का प्रॉब्लम नहीं है भैया। है व्हाट्स अप गाइस, तो कैसे हो भाई लोग। तो आज है मेरा TVS एंटॉर्क का 3rd सर्विसिंग। तो अभी मैं जाने वाला हूँ दिमागुसी। तो वहाँ से मुझे कॉल आया था कि आजकल अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है। तो मैंने आज संडे का अपॉइंटमेंट लिया। तो आज है संडे जो कि है 24, शायद भूल भी गया मैं एक सेकेंड रुको, जो कि है जुलाई का 25। तो ये रहा मेरा एंटॉर्क BS6 रेस एडिशन। हाँ, तो अभी मैं जा रहा हूँ दिमागुसी। तो आप आज दिखाऊंगा क्या क्या प्रॉब्लम था, क्या क्या प्रॉब्लम है मेरे एंटॉर्क में, सब सॉल्व करके आऊँगा। ठीक है, आप लोगों को दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए। एक चीज़ दिखा रहे तो आप लोगों को, ये भी टूट गया था मेरा, ये टूट गया। तो इसे भी लगाऊंगा अगर अवेलेबल होगा वहाँ पे। और गाइस मैंने एक वीडियो बनाया है, मतलब वीडियो डाला है जो कि है गिव अवे के बारे में। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके वहाँ से देखो और पार्टिसिपेट करो। तो वहाँ पे सब समझाया हुआ है कैसे क्या करना है। फिर भी मैं बता रहा तो एक बार उस वीडियो को पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सिर्फ एक कमेंट करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और एक लाइक करना होगा। उस वीडियो का टारगेट, गिव अवे का टारगेट है 100 लाइक एंड 100 कमेंट, इतना ही और कुछ भी नहीं है। और वीडियो को शेयर करना, ठीक है। वो वाला वीडियो जाके अभी देखो। तो चलो देखते हैं अभी। सो गाइस फाइनली आप पहुँचे अभी TVS शोरूम में। अभी मेरा स्कूटी वहाँ पे खड़ा है। तो अभी बहुत भीड़ लगा हुआ है मतलब। तो यहाँ पे आप लोगों को दिखा दूंगा अभी मैं। तो क्या क्या नया एंटॉर्क का आया है। तो ये रहा एक एंटॉर्क XP, बाद में दिखाऊंगा अच्छे से। इधर भी बहुत सारा वेटिंग लिस्ट में है, अभी काम चल रहा है यहाँ पे। ये रहा मेरा एंटॉर्क। तो चलो देखते हैं बाद में क्या होता है, दिखाऊंगा बाद में। सो गाइस मेरा ये भी टूट गया था, तो इसे झाले करने जाऊंगा अभी। ये खोल रहा है अभी का भाई। चलो तो गाइस मैंने भैया को बोल दिया है साउंड के प्रॉब्लम के बारे में। तो अभी भैया बोलेंगे क्या क्या असली मैटर क्या है इस चीज़ का। भैया खुल के बताएंगे तो किसका प्रॉब्लम है, ये क्या चीज़ का प्रॉब्लम है, सब बताएंगे भैया। ठीक है, देखते रहिए। सो गाइस साउंड के प्रॉब्लम के बारे में अभी भैया बताएंगे। तो क्या है प्रॉब्लम, कैसा है, किससे स्टार्ट होता है ये प्रॉब्लम, क्यों स्टार्ट होता है और कैसे ठीक किया जाएगा ये प्रॉब्लम। तो भैया बोलेंगे अभी। तो गाइस बहुत लोग बोलते हैं कि क्लच शू का प्रॉब्लम है ये, लेकिन ये क्लच शू का प्रॉब्लम नहीं है भैया। सो गाइस अभी भैया बता रहे हैं ये क्लच शू का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम किक पिनियन का प्रॉब्लम है। तो अगर अच्छे से सुन लीजिए, किक पिनियन इसका नाम है, ये वाला है, इसका प्रॉब्लम है। इससे क्या होता है, ये फंस जाता है। ये अगर फंस जाए तो साउंड करने लगता है। उसके बाद जब आप किक स्टार्ट करके किक कर देते हैं तो ये छूट जाता है, तो फिर से नॉर्मल हो जाता है। यही प्रॉब्लम है इसका, ठीक है। ठीक है, ये साउंड का प्रॉब्लम यही है। और यहाँ पे अभी थोड़ा ग्रीस करना पड़ेगा, उसके बाद ये सॉल्व हो जाएगा। देखते हैं कुछ दिनों के बाद क्या होता है। अभी तो 1-2 दिन में पता नहीं चलता है ना ये, ठीक है।
सो गाइस पहले किक से स्टार्ट नहीं हो रहा था, तो अभी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। ठीक है। सो गाइस ऑलमोस्ट सभी प्रॉब्लम ठीक हो चुका है, मतलब फिक्स हो चुका है। मेरा एंड्रॉइड अभी सर्विस हो चुका है। अभी वॉश करेगा, वॉश करने के बाद हम जाएंगे। और गाइस आप लोगों के लिए एक नया वीडियो जो कि होगा एंटॉर्क XP, जो रेस XP है तो नया आया है, उसका वीडियो आएगा कुछ ही दिन में। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और वीडियो को शेयर कर देना। ठीक है, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे बहुत सारा TVS का सब बाइक अवेलेबल है, तो आप यहाँ पे आगे जा सकते हैं। पीछे सारा एंटॉर्क का रेस एडिशन भी है, और यहाँ पे एवेंजर एडिशन जो कि स्क्वाड एडिशन बोलते हैं, सुपर स्क्वाड एडिशन, वो भी अवेलेबल है। और बाकी सब बाइक अवेलेबल है यहाँ पे, तो एक बार विजिट करिए, उसके बाद देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पे बहुत सारा TVS का प्रोडक्ट अवेलेबल है, जो कि है यहाँ पे सुपर स्क्वाड एडिशन, आप देख सकते हैं। और ये भी है, सर्विस सेंटर भी है नीचे, बहुत ही अच्छा लोग है, बहुत ही अच्छा स्टाफ है, गुड कम्युनिकेशन भी अच्छा है उन लोगों का।